कहानी की शुरुआत तब होती है जब एक लड़की अपनी खोई हुई अंगूठी ढूंढते ढूंढते परेशान हो गई थी। तभी घर की बिल्ली बार बार पर्दे की ओर संकेत करने लगी। लड़की को बात समझ नहीं आई, पर जैसे ही उसने पर्दा हटाया वहाँ हजारों रुपए छुपे हुए मिले। लड़की ने मुस्कुराते हुए बिल्ली से कहा, अच्छा और बताओ कहाँ है? बिल्ली उछलकर सोफे पर जा बैठी। लड़की ने सोफे के नीचे देखा, वहाँ से भी पैसे निकले। फिर बिल्ली ने सोफे पर अपना पंजा मारा और एक आखिरी कागज नीचे गिरा दिया। जब लड़की ने वह कागज उठाकर खोला तो वह एक लंबी सूची थी, उसके पति के सारे छिपे खर्चों और उधारों की। उसे देखते ही उसका पति पूरी तरह टूट गया, क्योंकि उसका राज अब बिल्ली ने ही खोल दिया था।